अबे वो बच्चा जिसको एक गरीब घर से आके पुलिस में या फौज में जाना पड़ता है ना, 3 बजे रात को उठता है वो बच्चा। जब बेंचो तुम लोग पार्टी कर रहे होते हो ना वहां पर अपने कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटीज में और अपने बड़े बड़े भवनों के अंदर, बड़ी बड़ी मेस में जब तुम पार्टी करते हो बेंचोदो, अबे तुमको पता भी है सिपाही होता क्या है। क्योंकि सुनो, प्रॉब्लम यह है हमारे देश में ना एक नेता का लौंडा आज तक सिपाही बना, ना आज तक ये भोसड़ी के जो यूनियन में बैठे हैं कोई अमीर का लौंडा आज तक